हाय गाइस, आज हमने बोली थी विक्टर त्रिवाल जो 3 दिन से आई हुई गाड़ी है। जो उस गाड़ी ने हमको पूरा ला के रख दिया है, बहुत परेशान किया। 3 दिन से हम कोई दूसरी गाड़ी का काम कर नहीं रहे और एक ही गाड़ी के पीछे थर्ड टाइम लगा दिया है। उसमें जो गाड़ी आई थी तो उसमें जो उसका टैबलेट आवाज़ कर रहा था, तो उसमें ऑयल कम बंद हो जाने पे टैबलेट लूज हो गए थे। ऑयल पूरा हेड पे मिलने के व्हील पे न मिलने के कारण उसका टैबलेट सेट किया, मगर उसको टैबलेट एक्सेस करने के बाद गाड़ी स्टार्ट ही कंप्रेसर ही नहीं बना। तो हमने उसका हेड अच्छे से खोला, उसमें चेक किया, हेड भी उसके वाल भी न्यू इंस्टॉल कर दिए, तो भी इसका सॉल्यूशन बनाया। फिर चालू होती थी तो उसमें बहुत घटिया फायरिंग आती थी टैबलेट की, टक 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 से। और हमने उसमें सारा कुछ चेक कर लिया, तो हमने बहुत कोशिश करने के बाद तो वैसा उसमें रॉकर की पिन, टैबलेट टेस्ट और सभी चीज़ डाउट था उसका, सभी का हमने उसका जो इंस्टॉल किया, उसका पिस्टन भी हमने चेक कर लिया था। और उसके बाद हमको डाउट था उसका हेड में, तो हमने उसका गाड़ी का हेड है और उसमें दूसरा लगाया हुआ हेड है, उसका पिस्टन भी चेक किया था। और उसने अभी तक उसका कोई सॉल्यूशन आया नहीं। 3 दिन से इतना परेशान हुए हैं, उसने पैसे भी इतने खर्च कर दिए, पूरे पैसे का पानी हो गया उसमें, बहुत पैसे भी इसके खर्च हुए, उसका टाइमिंग चेन वगैरह भी डाल दिया। 3 से 4 बार उसका हेड खोला, उसका आगे इंजन 2 बार खुला, मगर अभी तक उसका कोई सॉल्यूशन आया नहीं। और गाड़ी चालू है तो उसको आइडियल नहीं लेनी थी। और कम से कम 10 या 15 लगाने पे ही इसकी गाड़ी गाड़ी स्टार्ट होती थी। कम से कम 10 चालू हो रही तो 5-10 मिनट ही चालू रही, तो फिर हमने सारा कुछ लगाने के बाद जो उसका जो हमने दूसरा हेड लाया था तो उसमें लग फिट किया, तो जो गाड़ी स्टार्ट करी तो उसमें कम से कम उसमें 15-20 मिनट के ऊपर गाड़ी चालू रही और उसमें कुछ आवाज़ आया गाड़ी में, तो मेरे को लगा बाहर से कि उसका जो वाल है ना वो टूट गया। तो अंदाज़ा तो सही लगाया था, तो उसका जो साइलेंसर का वाल है ना वो टूट गया। अभी तो उसका वाल टूट गया था, हम सुबह जाके जाएंगे। अभी तो 12 बजे, अभी तो 12 बजे जो आप देख सकते हो, तो पूरी सारे जो दुकानें सब बंद हो गई होगी। अगर ऐसी गाड़ियाँ जब डेड लग में आती है ना, बहुत परेशान हो जाते हैं और काम करने का मूड ही नहीं होता। तो देखते हैं आगे क्या होता है। जब इसका सॉल्यूशन आएगा ना, तो हम उसमें दूसरा वीडियो डालेंगे और हम आपको दिखाएंगे कि इसमें दिक्कत क्या थी। इसमें हमने इसका कैंसर बदला था, इसका जो इसमें 2 बार इसके वाल चेंज किए थे, और इसमें भी 2 बार इसमें वाल चेंज किए थे, तब भी कोई सॉल्यूशन आया नहीं। 3 दिन से गाड़ी आ रही है, कस्टमर लेकर मगर चालू ही नहीं हो रही। मगर देखते हैं आगे क्या होता है। और जो भी मैकेनिक ये वीडियो देख रहा है, तो आपको कोई भी उसका सॉल्यूशन हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, जैसे कि हमको भी थोड़ा मालूम हो पाएगी कि दिक्कत क्या। अभी तो उसका पिस्टन विस्टन खोलना पड़ेगा। अभी तो टाइम ओवर हो गया, मगर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो। थैंक यू।